Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सलमान सुपर पिजन। तो दोस्तों मैं आया हुआ हूँ अपने लॉफ्ट में। बाकी अपने कबूतर सब चेक कर लो आप। ये सब अपने कबूतर दोस्तों एकदम एक्टिव हैं। बाकी दोस्तों अपने सब कबूतर तो बाकी सब एक्टिव है, लेकिन ये एक लाल कबूतर है ना, ये वाला, इसको दोस्तों खांसी हुई हुई है। ठीक है, तो दोस्तों मैं खांसी के लिए इसके लिए लेकर आऊँ सिरप। मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाली सिरप लेके आऊँ मैं दोस्तों खांसी के लिए। तो दोस्तों मैं ये वाली सिरप लेके आऊँ कबूतर के लिए, खांसी के लिए। ठीक है, बाकी देनी कैसे है मैं आपको लोगों को बता देता हूँ। बाकी मैं आपको दे के भी दिखाता हूँ किस तरह दूंगा। बाकी दोस्तों आप जो आपके घर में खांसी वाली सिरप होती है ना, जो आप अपने बच्चों में के लिए यूज करते हो, डॉक्टर से आप लाते हो ना खांसी की, बच्चों के लिए चाहे बड़ों के लिए भी, आप वो दवाई भी दोस्तों यूज कर सकते हैं कबूतरों में भी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं इसका यूज मैंने पहले भी करा। ये देखो थोड़ी सी खाली है ना, तो मैंने पहले भी कबूतर को दी थी, लेकिन इसका मुझे दोस्तों रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिला। तो मैं आपको आज यूज करके दिखाता हूँ किस तरह करनी है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने दवाई ढक्कन में कर ली है थोड़ी सी। बाकी दोस्तों मैं लाया हूँ थोड़ा सा गर्म पानी इसमें करके। ठीक है, ये गर्म पानी लाया हूँ मैं। तो ये दोस्तों मैंने 2 ml पानी ले लिया। ठीक है, बाकी मैंने दोस्तों 1 ml के करीब दवाई ले ली है। तो दोस्तों गर्म पानी में मैंने भर लिया, इस तरह हिला लिया मैंने दोस्तों। बाकी मैं कैसे पिलाता हूँ आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं ले आए हुए कबूतर पकड़ के मैं। बाकी आप देखो ये आवाज़ कर रहा खांसी की। ये देखो मुंह भी खोल रहा ना दोस्तों, खांसी की तरह कर रहा है। बाकी दोस्तों आप इसका शौक कर लो, इसकी आँख का भी शौक करो आप। ये देखो कैसे कर रहा, इसको खांसी हुई है दोस्तों। बाकी दूसरी तरफ का भी इसका आँख का शौक कर लो आप। ये दोस्तों इसके पर तो अभी नए आ रहे हैं सब उखड़ के। बाकी ये देख लो इसकी, ये देखो कैसे कर रहा। तो ठीक है मैं दोस्तों इसको दवाई पिला देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें भर लिया दवाई। और उस तरह मैंने दोस्तों मैंने इस तरह टांगों के बीच में पकड़ लिया इसे।
हो गया। बाकी दोस्तों खांसी के लिए तो काफ़ी देसी नुस्खे भी हैं, लेकिन मुझे इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला। मैंने पहले यूज करी थी, इसलिए आप लोगों के साथ भी शेयर करिए, और मैं खुद भी यूज कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों। बाकी तो खांसी के देसी नुस्खे भी काफ़ी हैं। आप ये सिरप पिला सकते हो, नहीं तो एक दोस्तों कैप्सूल आता है मॉक्स 250 mg में, मैं इधर उसका भी फ़ोटो शो कर देता हूँ आपको। वो आप ले लेना, और उसका अंदर जो पाउडर होता है ना, वो आधा पाउडर खाने के बाद सुबह शाम कबूतर के मुंह में वो रख दो, ऐसे ही छोड़ दो। सूखा पाउडर उसके मुंह में डाल दो, उसका भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है दोस्तों। ठीक है। बाकी ये देखो अभी कबूतर सुस्त बैठा हुआ है, उसको खांसी हुई है इसलिए। ठीक है, तो इंशाल्लाह यह ठीक हो जाएगा, तो मैं आपके साथ इसका शौक भी कराऊंगा, आपको डिटेल में बताऊंगा। ठीक है। बाकी ये बैठा हुआ, इसकी दोस्तों आवाज़ भी नहीं निकल रही खांसी की वजह से। ये है। ठीक है दोस्तों। बाकी आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। बाकी दोस्तों अपने सभी कबूतर सब एक्टिव हैं। ठीक है दोस्तों, एक वो बैठा है। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में दोस्तों। ठीक है।